2 लाख रुपए के करीब अगर एक वर्किंग पीसी बिल्ड आपने करना है तो ये वो पीसी बिल्ड है। इसका जो केस है वो बड़े साइज का है, कल को बड़े से बड़ी अपग्रेड इसके अंदर कर सकते हैं। लिक्विड कूलर बड़े से बड़ा लग जाएगा, कार्ड बड़े से बड़ा लग जाएगा, इवन बोर्ड भी। बट अभी इसके अंदर बिल्ड इतनी बड़ी नहीं है, बट स्टिल काफी हैवी बिल्ड है। राइजन 5600 का प्रोसेसर है, 240 mm का लिक्विड कूलर है, 16 GB की रैम RGB है, और जो ग्राफिक कार्ड है वो 2060 लगा हुआ है। 600 वाट की सप्लाई के साथ, जो कि इनफ है इसके लिए। और कंप्लीट बिल्ड की कॉस्ट 195,000 आई है। वर्किंग के लिए, गेमिंग के लिए इनफ है। ये 1 के गेमिंग के लिए होते हैं, 2 के 4 के गेमिंग के लिए आपका बजट 3 से 4 लाख होना चाहिए। तो अगर आपको बिल्ड करनी है तो हमें व्हाट्सएप करें 0311522662, या फिर हमारी वेबसाइट dorchoy.com पर विजिट करें, तो वहाँ पर भी आपको हमारी ये सारी चीज़ें नजर आ जाएंगी। अगर नहीं समझ आती तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, हम आपको गाइड कर देंगे।